এই মুহূর্তে আমি রয়েছি ইস্টার্ন বাইপাস জলেশ্বরী বাজারের সামনে, যেখানে আজ থেকে মনীষা এন্টারপ্রাইজের পথ চলা শুরু। মনীষা এন্টারপ্রাইজ কি? এখানে আপনি পেয়ে যাবেন ইলেকট্রিক স্কুটির বিপুল একটা কালেকশন। আপনি এখানে আসবেন এবং আপনি যদি ইলেকট্রিক স্কুটি কিনতে চান, এখানে দেখে শুনে পছন্দ করে আপনি ইলেকট্রিক স্কুটি কিনে নিতে পারেন। এবং জিং এবং জুমের ইলেকট্রিক স্কুটির একটা বিশাল কালেকশন এখানে রয়েছে, এবং সেই সাথে নিশ্চয়ই বেশ কিছু অফার্সও রয়েছে। সেগুলো জানতে হলে আপনাদেরকে এখানে চলে আসতে হবে। তবে তার আগে আমি আপনাদের একটু ভেতরটা ঘুরে দেখিয়ে দিই এবং গাড়ির কী কী ফিচার্স রয়েছে সেই সমস্ত কিছু আপনাদের একটু ডিটেলসে জানিয়ে দিই। চলুন। একদম মনীষা এন্টারপ্রাইজের ভেতরে চলে এসেছে এবং এখানেই আপনি দেখতে পাবেন যে আমার চারিপাশে কিন্তু সেই ইলেকট্রিক স্কুটি প্রচুর কালেকশন রয়েছে। এবং আমার সামনে আমি স্কুটির সামনেই এখন দাঁড়িয়ে রয়েছে এবং প্রতিটি স্কুটির যে ফিচার্স রয়েছে সেই ফিচার্সগুলো আমি বলেছিলাম যে আপনাদের জানাবো। অবশ্যই কোম্পানির তরফে যিনি রয়েছেন তিনি আমাদের সমস্ত ফিচার্স জানাবেন এবং সেই ফিচার্সগুলো আপনারাও জানতে পারবেন। তবে আজকে এই যে আমরা বললাম যে মনীষা এন্টারপ্রাইজের পথ চলা শুরু, তো সেক্ষেত্রে ওনার যিনি রয়েছেন বা যারা রয়েছেন তাদের সঙ্গে আমরা প্রথমে একটু কথা বলে নেবো, তারপরে স্কুটির কী কী ফিচার্স রয়েছে, কী কী প্রাইস রয়েছে এবং কী কী অফার থাকবে সেগুলো আপনাদের সবটাই আমরা জানাবো। মনীষা এন্টারপ্রাইজ অথরাইজড ডিলার। তো আমরা ভেতরে চলে এসেছি এবং স্কুটির যে কালেকশন রয়েছে ইলেকট্রিক স্কুটির সেগুলো আমরা দেখছি। আমরা একটু কথা বলবো দাদার সঙ্গে, আমাদের সাথে রয়েছে। দাদা আপনার নাম? আমার নাম তীর্থঙ্কর বর্মন, আমি অ্যাজ এ সেলস ম্যানেজার কাইনেটিকে ওয়েস্ট বেঙ্গলের রয়েছি। অ্যান্ড আমার সার্ভিস ইঞ্জিনিয়ার মিস্টার পঙ্কজ নান, যে সার্ভিস দেখছে পুরো ওয়েস্ট বেঙ্গলটা। এটা তো অথরাইজড ডিলার? ইয়েস ম্যাম, দিস ইজ এ রাইট। এটা হচ্ছে আমাদের পুরো অথরাইজড ডিলারশিপ। ডেডিকেটেড কাইনেটিকের শোরুম রয়েছে অ্যান্ড আমাদের নর্থ বেঙ্গলে ফার্স্ট যেটা আমরা ওপেন করেছি। আমরা এসে থেকে দেখি যে এখানে প্রচুর ইলেকট্রিক স্কুটি রয়েছে, তো সেক্ষেত্রে আপনাদের প্ল্যানিং কি, মানে ইলেকট্রিক স্কুটি এরপরে বাইক আরও অনেক কিছু এখানে আনার প্ল্যানিং? ম্যাম, পাইপলাইনে প্রচুর কিছু রয়েছে। নট অনলি স্কুটি, আমাদের ইলুনাও আসছে। ইন দ্য রিসেন্ট টাইমস আমাদের ইলুনার লঞ্চ হবে, যেটা টোটালি ইলেকট্রিফাইড, যেটা আমাদের 50 ইয়ার্স পুরনো ব্র্যান্ড ফ্রম দ্য হোম অফ কাইনেটিক। সেটাও আমাদের নেক্সট মান্থ লঞ্চ হচ্ছে। অ্যান্ড আপকামিংস প্রচুর মডেল রয়েছে আমাদের পাইপলাইনে, যেগুলো ইন ফিউচার নিয়ার অ্যাবাউট আপনারা দেখতে পাবেন। কিছু এখানে কাস্টমার যারা আসবে তাদের জন্য কিছু অফার্স কিছু এরকম রয়েছে যারা এক্সাইটিং কিছু আমরা চাইবো আমাদের ভিউয়ার্সরা সেটা জানো? ম্যাম, ফেস্টিভ সিজন আসতে চলছে, সেখানে আমাদের যে ডিলার রয়েছে উনি ডিসকাস হবে আমাদের কোম্পানির সাথে। নিশ্চয়ই আমরা কিছু না কিছু তো অবশ্যই আমরা এক্সক্লুসিভ কিছু টু দ্য কাস্টমার আমরা প্রোভাইড করবো। তাই এবারে আমরা একটু গাড়ির ফিচার্স সম্বন্ধে জানবো। আমি জানি যে আপনারা অনেকক্ষণ ধরে কিন্তু অপেক্ষা করে যাচ্ছেন এখানে। প্রথমে আপনি বলুন যে কোন কোন গাড়িগুলো এখানে অ্যাভেলেবেল রয়েছে। मैं एक्चुअल में आपको हिंदी में बता पाऊँगा क्योंकि मैं बांग्ला नहीं जानता हूँ। आपने अभी क्या बोला जरा दोबारा मेरे को? क्या क्या मतलब गाड़ी यहाँ पे अवेलेबल है? जी, सबसे पहले मैं जैसा कि इन्होंने बताया कंपनी के बारे में थोड़ा बता दूँ कि काइनेटिक आज काफ़ी पुरानी कंपनी है और इसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट जो पहले आते थे लूना वगैरह वो काफ़ी कस्टमर को पसंद भी आता था और अभी इलेक्ट्रिक में आए हम लोग आए हैं और बेहतर फीचर्स के साथ आए हैं जो कि कस्टमर एक्सेप्ट कर रहे हैं, कस्टमर को पसंद आ रहा है। जिसमें कि हम लोग एक बेहतर मोटर के साथ जो कि किसी भी मौसम में चलाने के लिए कंफर्टेबल है, बारिश हो, गर्मी हो, कुछ भी हो, डस्ट फ्री है, वाटर प्रूफ है एंड बैटरी है जो कि मेड इन इंडिया परफेक्ट बैटरी एक लॉन्ग रेंज के लिए बेहतर अभी तक परफॉर्मेंस दे रही है। एंड जो पिकअप वगैरह है वो गाड़ी का बहुत बेहतर है, कोई भी हिली स्टेशन में भी आप दो आदमी के साथ भी बेहतर तरीके से चला सकते हैं। तो ये सब फीचर्स एक बेहतर तरीके से एक पुराने ब्रांड के साथ हम लोग लेकर के आए हैं। और अगर जो फीचर्स की और बात करें तो हमारे दो मॉडल अभी आ रहे हैं, एक जिंग है एक जूम है। जिंग में हम लोग 22 AH के बैटरी के साथ भी दे रहे हैं, 28 AH के बाद बैटरी के साथ दे रहे हैं जो कि कस्टमर थोड़ा लंबा चलने के लिए है तो 28 का ले सकते हैं, 22 का है थोड़ा कम रेंज वाले जो लोकल चलने वाले 22 उनके लिए सफिशियंट है। उसी प्रकार से जूम में भी सेम मॉडल है। और जैसा अभी आप पूछ रहे थे कि आने वाले समय के लिए, तो पाइपलाइन में है काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं और मे बी बहुत जल्द हम लोग सिलीगुड़ी, पूरे बंगाल
में बेहतर तरीके से लॉन्च भी करेंगे और कस्टमर को और भी मॉडल्स हम लोग प्रोवाइड बहुत जल्द करेंगे। सर लेकिन और भी तो बहुत सारी कंपनी है जो लोग इलेक्ट्रिक स्कूटी इलेक्ट्रिक गाड़ी ला रहे हैं, तो ये गाड़ी लोग क्यों लें? देखिए जैसा आपने सवाल किया कि ये गाड़ी क्यों लें, बहुत सारी कंपनी, बिल्कुल मैं मानता हूँ, लेकिन सबसे पहला इसमें मेरा ये जवाब रहेगा कि कस्टमर पैसा जब लगाते हैं तो बहुत कुछ चीज़ें देखते हैं कि ब्रांड क्या है, ब्रांड वैल्यू क्या है, वारंटी वगैरह क्या है, फीचर्स क्या हैं। तो मैं फीचर्स को पहले बता चुका हूँ और ब्रांड वैल्यू जो कि काइनेटिक एक बहुत पुरानी ब्रांड है, एक विश्वास है, तो वो भी एक कस्टमर के लिए प्लस पॉइंट है। एंड तीसरा होता है कि जैसे कस्टमर लॉन्ग लाइफ के लिए सोच करके लेता है, कोई भी गाड़ी ऐसा नहीं कि आज लिए और कल ख़त्म हो जाए, तो उसके लिए हम लोग उस कॉन्फिडेंस को और बढ़ाने के लिए बेहतर सर्विस दे रहे हैं, बेहतर वारंटी पॉलिसी है, फ्लेक्सिबल वारंटी पॉलिसी है और हम लोग टाइमली कस्टमर को किसी भी तरीके का परेशानी नहीं हो, हम लोग बिल्कुल टाइमली और स्मूथली वारंटी उनको प्रोवाइड कराते हैं, जो कि हमको और कंपटीटर से अलग खड़ा करता है जी। और अगर हम प्राइस रेंज के बारे में पूछे तो स्टार्टिंग प्राइस कैसा है और कितने तक? मैडम प्राइस वगैरह के बारे में आप थोड़ा इनसे बात करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि सेल्स ये देखते हैं जी। तो मैं इनसे ही पूछूंगी कि प्राइस के बारे में। मैम प्राइसिंग जो कंपटीशन में है, कंपटीशन में बने रहने के लिए हम लोग का जो प्राइसिंग किया हुआ है एज ए कंपनी के तौर से, दैट इज जेन्युइन है। जो मार्केट में कंपटीशन में जो भी है उसे काफ़ी मैनेजेबल भी है और सस्ते भी है। लाइक ब्रांड लाइक काइनेटिक जो हम लोग का प्रोडक्ट भी है, जो इंडिजिनियस प्रोडक्ट है, इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है और ये मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट में है, तो हमारे जो मैक्सिमम जो गाड़ी में जो स्पेयर्स लगे हुए हैं दैट इज़ फ्रॉम इंडिया ओनली। हम लोग इम्पोर्ट में कम ही हैं, हम लोग इंडियन ब्रांड है, तो उसके हिसाब से जो प्राइसिंग है, तो प्राइसिंग में हम लोग की कंपनी ने खास ध्यान दिया गया है कि हम लोग जो मार्केट में कंपटीशन है उसके साथ हम लोग सस्टेन कर पाए। आज इधर पे आया था, ये हमारा पुराना विधानसभा था और मोनिशा वो हमारा लड़की जैसी है, तो उन लोग एक नया वेंचर में आ रहा है और जेनरेशन नेक्स्ट और जितना पेट्रोल डीजल कीमती हो जा रहा है तो पीपल के चलने के लिए अभी इलेक्ट्रिक चार्जर छोड़ के फायदा नहीं है। इलेक्ट्रिक बस भी चल रहा है कलकत्ता का रोड में हिंडूट हुआ, तो वह स्कूटी है 120 किलोमीटर 3 आवर्स चार्जिंग, इजी प्रोसेस है, घर में चार्जिंग हो सकता है। इलेक्ट्रिक चार्जेस 15-20 रुपीस एंड 120 किलोमीटर्स, वेरी मच चीपर, गवर्नमेंट के सब्सिडी भी है ज़्यादा। और काइनेटिक होंडा जो था वो कंपनी पुणे से डायरेक्ट भेज रहा है, काइनेटिक कंपनी ये किया, इसको स्पीड लिमिट भी ज़्यादा है, हाई स्पीड है, तो सब मिलके लुक्रेटिव है। अभी नया इंडिया में लॉन्चिंग हो रहा है सारे जगह में, लेकिन आने वाले दिन में देश टू काम हम लोग देखेंगे, जैसे CNG आया था पेट्रोल डीजल के सब्सिट्यूट करने के लिए, अभी इलेक्ट्रिक की एक माध्यम है जिसमें से चार्जिंग करके सारे 2-व्हीलर 3-व्हीलर ई रिक्शास 4-व्हीलर सारे धीरे धीरे इलेक्ट्रिक में आ जाएगा। ये लोग आगे से सोच समझ के जेनरेशन नेक्स्ट के लिए वेंचर स्टार्ट किया, और इधर में जितना भी ऐसा कार्रवाई होगा तो जॉब एम्प्लॉयमेंट कुछ कुछ होता है इसमें, और ये जगह ईस्टर्न बाईपास हम लोग बहुत अच्छा से माना, हम जब मिनिस्टर था MLA था उस टाइम में PWA देखे बना, तो ये रोड वन ऑफ द बिजिएस्ट रोड अभी हो गया, पहले तो ये रास्ता में रात में आदमी जाने में डर करते थे, ऐसा था कुछ। ठाकुर नगर में फ्लाई ओवर हम लोग का
पाइपलाइन में है और कुछ इलेक्ट्रिक लाइट भी है, हम लोग बाईपास चेक करके लगाएंगे, तो ये रास्ता और भी आदमी के लिए और भी यूजेबल हो जाएगा। सिलीगुड़ी शहर को ग्रीन सिटी में तब्दील करने में ये कितना मदद करेगा, ऐसी पहल कैसे? ये तो इको फ्रेंडली है, पॉल्यूशन लोअर डाउन होगा और पेट्रोल डीजल तो एक दिन ना एक दिन खत्म होने वाला है, कमती हो रहा है, उसको जो स्टॉक है तो हमको जाना ही है और ये ऐसा पेट्रोल डीजल कमती यूज़ हो तो हमारा एनवायरनमेंट में बहुत अच्छा असर पड़ेगा। মনীষা এন্টারপ্রাইজে আমি রয়েছি আর আমার সঙ্গে মনীষা রয় এখন রয়েছেন এবং তার কাছ থেকেই আমরা এখন শুনবো যে আজকে মনীষা এন্টারপ্রাইজের ওপেনিং হয়ে গেল, কি বলবেন আপনি? 50 বছর পুরনো অটোমোবাইল কোম্পানি যে কাইনেটিক যে ছিল সেটা সবাই জানে, সেটা সবারই কাছে পরিচিত, কিন্তু এই বাজারে এই সময়ে এই কাইনেটিক কোম্পানি এনেছেন ইলেকট্রিক টু হুইলার স্কুটার, ইলেকট্রিক টু হুইলার গাড়ি। তো এই মনীষা এন্টারপ্রাইজ এই কোম্পানির সাথে যুক্ত হয়েছেন এবং এটার অথরিটিস ডিলার্স হয়েছেন। তো এটা রয়েছে আমাদের স্টান বাইপাস জলেশ্বরী বাজারে রয়েছে। তো আর এই এই শোরুমে আমাদের এখানে রয়েছে জিক, জুম এবং হাই স্পিড গাড়ি। আর এই হাই স্পিড গাড়িটা যে রয়েছে 120 কিলোমিটার যাবে একটা চার্জের মধ্যে। তো আপনাদের সকলকে অনুরোধ জানাচ্ছি, আপনারা সকলকে আসুন, আমাদের শোরুমটা ভিজিট করুন, মেক ইন্ডিয়া পলিউশন ফ্রি। তাই আমিও আপনাদেরকে সেটাই বলবো যে আপনারা ইলেকট্রিক স্কুটি কিনতে চাইছেন তারা একবার হলেও কিন্তু ইস্টার্ন বাইপাস জলেশ্বরী বাজারের সামনে মনীষা এন্টারপ্রাইজ রয়েছে, সেখানে আপনারা আসুন এবং এসে ভিজিট করুন এবং কোনো অফার্স রয়েছে কিনা সেটাও কিন্তু আপনারা এখানে এলেই জানতে পারবেন, কারণ বিভিন্ন সময় বিভিন্ন রকমের অফার্স থাকে, সব একবারে বলা সম্ভব নয়। আপনারা এখানে আসুন, ভিজিট করুন এবং সবটাই জানতে পারবেন। আজকের থেকে মনীষা এন্টারপ্রাইজের পথ চলা শুরু হলো এবং আমরা হয়তো দেখলাম যে গৌতম দেব এসেছিলেন, তিনি কিন্তু উদ্বোধন করেছেন এবং তারপর থেকে কিন্তু আমরা ভেতরে ঢুকে গাড়ি যে সমস্ত ফিচার্স রয়েছে সেগুলোও আমরা আপনাদের জানালাম এবং সমস্ত যে শোরুমটা রয়েছে সেই শোরুমটা আমরা আপনাদের ঘুরিয়ে দেখালাম। এরপরে আপনারা অবশ্যই নিজেরা একবার ভিজিট করে যান।